विश्वनाथ को सुमरे मन, धर गणेश का ध्यान। भैरव चालीसा रचूं, कृपा करो भगवान। बटुकनाथ भैरव भजन, श्री काली के लाल। चित्रमल पर कर कृपा, काशी के कुतवाल। जय जय श्री काली के लाला, रहो दास पर सदा दयाला। भैरव भीषण भीम कपाली, क्रोधवंत लोचन मैं लाली। कर त्रिशूल है कठिन कराला, गल में प्रभु मुंडन की माला। कृष्ण रूप तन वर्ण विशाला, पीकर मद रहता मतवाला। रुद्र बटुक रतन के संगी, प्रेतनाथ भूतेश भुजंगी। त्रैलतेश है नाम तुम्हारा, चक्रतुंड अमरेश प्यारा। शेखर चंद्र कपाल बिराजे, स्वान स्वारी पे प्रभु गाजे। शिव नकुलेश चंड हो स्वामी, बैजनाथ प्रभु नमो नमामि। अश्वनाथ कुदेश बखाने, भैरो काल जगत न जाने। गायत्री कहे निमिष दिगंबर, जगन्नाथ उन्नत आडंबर। क्षेत्रपाल दस पान कहाए, मंजुल उमानंद कहलाए। चक्रनाथ भक्तन हितकारी, कहे त्र्यंबक सब नर नारी। सहारक सुनंद तव नामा, करु भक्त के पूरण कामा। नाथ पिशाचन के हो प्यारे, संकट मेटो सकल हमारे। कृत्यायु सुंदर आनंदा, भक्त जन के काटो फंदा। कारण लंब अब आप भय भंजन, नमो नाथ जय जन मन रंजन। हो तुम देव त्रिलोचन नाथा, भक्त चरण में नावत माथा। त्वम अष्टांग रुद्र के लाला, महाकाल कालो के काला। ताप विमोचन अरिदल नासा, भाल चंद्रमा करिए प्रकाशा। श्वेत काल अरुलाल शरीरा, मस्तक मुकुट शीश पर चीरा। काली के लाला बलधारी, कहाँ तक शोभा कहूँ तुम्हारी। शंकर के अवतार कृपाला, रहो चकाचक पी मद प्याला। काशी के कुतवाल कहाओ, बटुकनाथ चेटक दिखलाओ। रवि के दिन जन भोग लगावे, धूप दीप नैवेद्य चढ़ावे। दर्शन करके भक्त सहावे, दारूड़ा की धार पिलावे। मठ में सुंदर लटकत झावा, सिद्ध कार्य कर भैरव बावा। नाथ आपका यश नहीं थोड़ा, कर में सुबह सुशोभित कोड़ा। कटि घुंघरू हो सुसरीले बाजत, कंचन में सिंहासन राजत। नर नारी सब तुमको ध्यावई, मनवांचित इच्छा फल पावई। बोपा है आपके पुजारी, करे आरती सेवा भारी। भैरव भात आपका गाऊं, बार बार पद शीश नवाऊं। आप ही वारे छी झंधाए, ऐला दीने रुदन मचाए। बहन त्यागी भाई कहाँ जावे, तो बिन को मोहि भात पहनावे। रोए बटुकनाथ करुणा कर, गए हवारे मैं तुम जाकर। दुखित भय ऐलादी बाला, तब हर का सिंहासन हाला। समय ब्याह का जिस दिन आया, प्रभु ने तुमको तुरंत पठाया। विष्णु कही मत विलंब लगाओ, 3 दिवस के भैरव जाओ। दल पठान संग लेकर धाया, ऐलादी को बहत बनाया। पूर्ण आस बहन की कीनी, सुखर चुंदरी सर धर दीनी। भात भरा लोटे गुणग्रामी, नमो नमामि अंतर्यामी। जय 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 भैरव बटुक स्वामी संकट टार। कृपा दास पर कीजिए शंकर के अवतार। जो ये चालीसा पढ़े प्रेम सहित 7 बार, उस घर सर्वानंद हो वैभव बड़े अपार।